अगर माइक्रोवेव में खाना बनाओ तो कहते अगर अगली बार कोई इन्फ्लुएंसर माइक्रोवेव से कैंसर होता बता देना तो साले को वहीं पेल देना ऐसे ही, क्योंकि ना तो माइक्रोवेव और ना ही एयर फ्रायर हमारे लिए हार्मफुल है साइंटिफिकली। माइक्रोवेव वेव्स को यूज करके काम करता है। हमारे फूड के अंदर जो वाटर मॉलिक्यूल्स होते हैं वो वेव्स के थ्रू उन्हें गर्म करता है, जिससे हमारा फूड भी गर्म हो जाता है। तो ना तो इसमें कोई केमिकल प्रोसेस है और ना ही कोई रेडिएशन आपकी फूड में रहेगा, क्योंकि द मोमेंट माइक्रोवेव स्टॉप्स वेव्स भी बंद हो जाती है। और वहीं एयर फ्रायर में हॉट एयर का सर्कुलेशन होता है जो कि बहुत रैपिड होता है, जिसकी वजह से जो खाना जो है वो कम ऑयल में और जल्दी बन जाता है। तो फिर लोग डरते क्यों है? क्योंकि रेडिएशन का नाम सुन के लोगों की लोगों को डर लगता है। बट ये कोई न्यूक्लियर रेडिएशन नहीं है, इट इज नॉन आयोडाइजिंग, मतलब ये हमारा डीएनए चेंज नहीं कर सकता। तो घबराने की बात नहीं है, वीडू बिंदास यूज करो। बट एक बात का ध्यान रखना कि जो खाना बना रहे हो वो हेल्दी हो। अगर घर में एयर फ्रायर लाके भी अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड या फिर फ्राइड फूड्स खा रहे हो तो साले मंगाए क्यों फिर? ढंग का खाना खाइए और मजे से खाइए। सो दिस वाज पार्ट 4 ऑफ de-influencing, where we de-influence all the bullshit that influencers are spreading. And we talk about food and health. If you're interested in it, join us. That's it for today and see you in the next video.